अभी छुटकी रुक, तेरे को बताती हूँ, तू बहुत बदमाश हो गई है। रुक अभी, रुक रुक। अरे मामा ला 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 ला। अभी ऐसे क्या देख रहे हो आप? चंपा तुम तो एकदम चुड़ैल लग रही हो। देखो देखो, असले चिंकी, तुम दोनों बाप बेटी मेरे मजाक बना रहे हो। छुटकी तेरे वजह से हुआ है सब ये। चलो ओ मामा मैंने क्या किया? मैंने तो मजाक कर रही थी। ओ मामा आप तो गुस्से में भी प्यारी लगती हो ये। तो मैं तुमसे बात नहीं करूंगी ये। ओ मामा आप तो नाराज हो गई। ये लीजिए अपना चप्पल, ये लीजिए। चिंकी मैं तुमसे बात नहीं करूंगी, जाओ यहाँ से। चलो मैं जा रही हूँ, जल्दी से दरवाजा बंद कर दो। मामा आप तो नाराज हो गए, प्लीज। अरे चिंकी चलो मछली पकड़ने चलते हैं। पापा जा रहे हैं मछली पकड़ने। पापा के साथ चली जाती हूँ मछली पकड़ने के लिए। चिंकी कहाँ चली गई? अभी तो यही थी। बाप बेटी पता ना कहाँ चली गई। तुम क्या ढूंढ रही हो? जल्दी से। तुमने तो मुझे डरा ही दिया। क्या लगाई हो मुंह में? ये मैंने क्रीम लगाई है, तुम तो डरी गई।